हेलो दोस्तों, मैं आपका हमारे YouTube चैनल मंगल टेक्निकल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं, ऐसे लोग के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों, जिससे यदि आप अपने मोबाइल में इसको रखते हैं दोस्तों और आपका लॉक कोई भी यदि खोलने की कोशिश करता है तो ये एप्लीकेशन आपको उसकी अलार्म दे देगी दोस्तों। तो इसके लिए आप सबसे पहले हमारे YouTube चैनल मंगल टेक्निकल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी ही नई नई वीडियोस के लिए दोस्तों बेल आइकन भी दबा लीजिए, जिससे आपको हमारी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, चलिए अब हम देखते हैं किस तरह से हम ये सब कर सकते हैं, ऐसा लॉक हम अपने मोबाइल में कैसे रख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इसके लिए आपके प्ले स्टोर में जाना है। दोस्तों, प्ले स्टोर में जाके आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है। यहाँ पे आपको सर्च बार में टाइप करना है दोस्तों पेगा लेडरो के नाम से एक ऐप है दोस्तों। ये देखिए ऊपर ही इसका जो है वो आने लगा है दोस्तों। तो आपको यहाँ से इसको सिंपली जो है वो इंस्टॉल कर लेना है दोस्तों। मैंने पहले से इसे इंस्टॉल करके रखा हुआ है दोस्तों। तो इस तरह की कुछ इसकी आइकन रहेगी दोस्तों। तो यदि आप यहाँ से नहीं कर सकते डाउनलोड तो हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरह से ऐप खुलता है दोस्तों। तो इसे हमने ओपन किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों। आपको यहाँ पे ऊपर ऑप्शन आता है लॉक टाइप। आप यहाँ से लॉक टाइप रख सकते हैं, कुछ भी पासवर्ड या पैटर्न। तो मैंने दोस्तों यहाँ पे पैटर्न रखा हुआ है दोस्तों। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पैटर्न रखा हुआ। आप यहाँ से पैटर्न टाइप कर लेंगे दोस्तों। मैंने अभी इस तरह से ये जो है वो पैटर्न डाल के रखा हुआ है यहाँ पे दोस्तों। अब मेरे को यहाँ से चेंज करना है तो मैं इस तरह से इसको चेंज भी कर लूँगा दोस्तों। ये देखिए मैंने यहाँ पे चेंज कर लिया है। और दोस्तों, ये आपकी सी रेंज जो बजेगी उसकी ये वॉल्यूम रहेगी तेज़, कितनी तेज़ रखना है आपको, कितनी स्लो रखना है। यहाँ पे मैं फुल्ली तेज़ रखूँगा दोस्तों। इस तरह से आप यहाँ पे अलार्म जो ट्यून वो यहाँ से ले सकते हैं। मैं यहाँ से पूरे सी रेंज की रख लेता हूँ दोस्तों। पूरी सी रेंज की मैंने यहाँ पे ट्यून रख ली है। अब लाइट आप ऑन रखना चाहते हैं, लाइट आती है दोस्तों, लाइट ऑन ही रख लीजिए। और यहाँ पे आपको इसको तो बंद रख लीजिए, सिर्फ रॉन्ग पासवर्ड जो है वो ऑन करके रखिए आप। मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं रॉन्ग पासवर्ड जो है वो सही कर लिया है दोस्तों। इसके अलावा आप एक यहाँ पे सीक्रेट क्वेश्चन जो दिया है, सीक्रेट क्वेश्चन में आप देख सकते हैं फेवरेट। इस तरह से आप जो भी यहाँ पे नाम डालेंगे, यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं दोस्तों तो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आता है, आप वहाँ से दोबारा जो है अपना पासवर्ड खोल सकते हैं ये वाला नाम डाल के जो आप यहाँ पे डालेंगे। तो दोस्तों, चलिए अब हम देख लेते हैं किस तरह से जो है वो आवाज़ करता है। तो दोस्तों, मैं मोबाइल को अपने जो है वो लॉक कर देता हूँ। देखिए मैंने मोबाइल लॉक कर दिया। अब हम इसको खोल लेते हैं दोस्तों। देखिए कुछ इस तरह से दोस्तों ये यहाँ पे दिखने लगता है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ भी रॉन्ग पासवर्ड डाल देता हूँ दोस्तों। मान लीजिए मैं इस तरह से कुछ देखिए दोस्तों, जैसे ही आप गलत पासवर्ड डालेंगे इस तरह की जो है वो आपको रिंग सुनाई देने लगेगी। चलिए अब हम जब तक सही पासवर्ड नहीं डालेंगे दोस्तों, जब तक इस तरह की रिंग बजती रहेगी। तो अब चलिए हम सही पासवर्ड जो है यहाँ पर डाल देते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे दोस्तों सही पासवर्ड डाला और जो है वो तुरंत यहाँ से चला गया। दोस्तों, आप देख सकते हैं कोई भी यदि आपका मोबाइल टच करता है तो आपको तुरंत पता लग जाएगा।
दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे दोस्तों तो इसे कृपया लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए दोस्तों, और ऐसी ही नई नई वीडियोस के लिए बेल आइकन दबाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।